हेलो गाइस, वेलकम टू टेक्नो फॉर यू। आज मैं अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने जा रहा हूँ फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाई की तरफ से और एक प्रोडक्ट। और इस बार ये है एक फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाई ब्लूटूथ वायरलेस स्पीकर और जिसका मॉडल नंबर है VBT10W1। तो चलिए पहले तो इसका एक अनबॉक्सिंग कर लेते हैं, आपको दिखा देते हैं कि इसमें और क्या क्या एक्सेसरीज है। यह है फ्लिपकार्ट का स्मार्ट बाई का एक मैनुअल और यहाँ पे है एक सिंपल टाइप सी USB केबल और एकदम नॉर्मल केबल है ये बस, और कोई एडाप्टर नहीं है। सो आपको स्मार्टफोन के चार्जर से आपको जो यूनिवर्सल चार्जर कहलाते हैं वही चार्जर से आपको चार्ज देना पड़ेगा इस डिवाइस को। स्पीकर को अनबॉक्स करने के बाद ये पता चला कि स्पीकर का हाइट नॉर्मली ब्लूटूथ स्पीकर से ज़्यादा है। सो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका हाइट नॉर्मली और जो स्पीकर्स है उस स्पीकर से ज़्यादा बड़ा है ये स्पीकर। अगर इसके मटेरियल की बात करें तो स्पीकर का ग्रिप बहुत अच्छा है और स्पीकर का जो बॉडी है इस बॉडी में जो ग्रिप है वो ग्रिप का मटेरियल है रबर, और ये एक फाइन रबर है। आप जब इसको होल्ड करेंगे तो आप एक अच्छा ग्रिप बना रहेगा आपके हाथ में। स्पीकर को हैंग करने का एक क्लिप है इसके साथ जो काफ़ी अच्छा है। इस क्लिप के साथ जो स्ट्रेप है वो काफ़ी मजबूत है। स्पीकर के साइड में तीनों बटन हैं। पहले बटन का फंक्शन है आप उस बटन से कॉल कर सकते हैं, स्पीकर के पावर को ऑन ऑफ कर सकते हैं और म्यूज़िक को पॉज एंड प्ले कर सकते हैं। सेकंड बटन का फंक्शन है आप म्यूज़िक को आगे कर सकते हैं और वॉल्यूम को कम कर सकते हैं, और जो तीसरा बटन है उसका फंक्शन है आप म्यूज़िक को नेक्स्ट कर सकते हैं और वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं। और उसके नीचे फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाई का एक लोगो और लिखा हुआ आ रहा है। दूसरे साइड पे है एक चार्जिंग पॉइंट एंड ऑक्स आउटपुट। अब आते हैं साउंड की तरफ। फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाई ब्लूटूथ स्पीकर का एक्चुअल प्राइस है 2199 और इस प्राइस में पहले तो इसका साउंड बहुत ही लाउड है एंड बहुत ही क्लियर है इसका साउंड। स्पीकर को ऑन करने के बाद जब मैंने म्यूज़िक प्ले किया तो इसका फर्स्ट इम्प्रेशन था बहुत ही अच्छा, लेकिन उसका जो सेकंड इम्प्रेशन आया उसका एक्सपीरियंस बहुत ही बुरा हुआ, क्योंकि जब भी कोई म्यूज़िक पे कोई एक्स्ट्रा बीट आता है और वो बीट की वजह से जो एक्चुअल साउंड है वो साउंड कम हो जाता है। और लेकिन जब वो बीट नहीं रहता है तभी साउंड फिर से लाउड हो जाता है ऑटोमेटिकली, और ये हर गाने के साथ हुआ है। जो भी गाना मैंने प्ले किया और जिसमें भी बीट था जिस सॉन्ग में, तो ये एक प्रॉब्लम है इस डिवाइस का। तो मैं आपको एक म्यूज़िक प्ले करके वो सुना देता हूँ कि एक्चुअल इसका प्रॉब्लम क्या है, ताकि आप पहले इसका सब कुछ ठीक से जान सके और फिर खरीदें। अब मैं आपको दिखा देता हूँ एक ट्रैक प्ले करके कि इसका साउंड कैसा है। ज़रा यहाँ पे गौर कीजिए, जब ये बीट आया है तो उसके बाद यहाँ पे साउंड कुछ कम हो गया है, तो जब बीट चला जाएगा उसके बाद फिर से साउंड लाउड हो जाएगा।
सो गाइस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आपको ये स्पीकर ख़रीदना है तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो लिंक यूज़ करके आप इस स्पीकर को खरीद सकते हैं। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग।